हेलो दोस्तों, वेलकम टू योर यूट्यूब चैनल टेक्नोलॉजी ज्ञान में। तो आज आप लोगों को जो इन्फॉर्मेशन देंगे वो है कीबोर्ड के बारे में। बहुत सारे यूज़र्स जो है उसको पता है नॉर्मल कीबोर्ड या मैकेनिकल कीबोर्ड क्या होता है, उसका इंटरफेस क्या होता है, उसका काम क्या होता है, बहुत सारे लोग को पता है। लेकिन उसका डिटेल्स जो है वो आज हम डिस्कस करेंगे। तो ये वीडियो शुरू करने से पहले प्लीज़ मेरा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए दोस्तों के संग और बेल आइकन और ऑल में क्लिक कीजिए ताकि जल्द से जल्द नोटिफिकेशन मिल सके। इसके अलावा मेरा और भी वीडियो यहाँ पे दिया हुआ है जिसके चलते आप लोग प्रीमियर का नॉर्मल एंड एडवांस एडिटिंग सीख सकते हो। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का ये मज़ेदार वीडियो। तो दोस्तों हम लोग तो यूज़ करते हैं कीबोर्ड, लेकिन नॉर्मल कीबोर्ड एंड मैकेनिकल कीबोर्ड में डिफरेंस क्या है, नॉर्मल कीबोर्ड का काम क्या है, उसके चलते उसका जो इनसाइड का डिटेल्स है वो क्या होता है, और मैकेनिकल कीबोर्ड का डिफरेंस क्यों होता है, गेमर जो है जो एडिटर है वो लोग क्यों मैकेनिकल कीबोर्ड यूज़ करते हैं और इसका डिफरेंस क्या है, वो आज हम आप लोगों को बोलेंगे। तो देखिए, नॉर्मल कीबोर्ड को हम लोग मेम्ब्रेन कीबोर्ड भी बोलते हैं। क्यों मेम्ब्रेन कीबोर्ड बोलते हैं? क्योंकि अक्सर हम लोग अगर कीबोर्ड ओपन करते खोलते हैं इसको तो हम देख सकते हैं मेम्ब्रेन एक पैड यहाँ पे दिया हुआ था, तो इसको रबर पैड भी हम लोग बोल सकते हैं। पहले तो आपका जो की है वो रहता है, उसके बाद मेम्ब्रेन जो पैड है वो रहता है, और उसके ऊपर आपका जो रबर डोम है वो रहता है, और उसके नीचे जो है वो पीसीबी कनेक्टर रहता है। तो ये तीन तरीके का यहाँ पे आपको प्लेट्स देखने को मिलता है। तो अगर आप नॉर्मल कीबोर्ड में कोई की प्रेस करते हो तो वो की के नीचे डोम रहता है, और वो डोम प्रेस होकर रबर डोम में जाके प्रेस होता है जो आपका मेम्ब्रेन रबर होता है, और वो मेम्ब्रेन रबर डोम जो है वो पीसीबी को कनेक्ट करता है, और पीसीबी सर्किट थ्रू वो टेक्स्ट जो है वो थ्रो करता है, वो जो आप टाइप करते हो वो थ्रो करता है, और कंप्यूटर इसको जान पाता है। तो इसके चलते नॉर्मल कीबोर्ड का जो फंक्शन है वो कुछ इस तरीके का आपको देखने को मिलेगा। और आपका जो मैकेनिकल कीबोर्ड आता है, मैकेनिकल कीबोर्ड आता है आपका ये स्विच। मतलब आप अगर घर में देखते हो कोई स्विच, तो यहाँ पे क्या होता है, अलग तरीके का स्विच होता है, आप इसको प्रेस करते हो तो आपका वो स्विच ऑन होता है। तो इसी तरीके से यहाँ पे भी हम लोग जो की बोलते हैं वो की दरअसल एक स्विच होता है, और उसके नीचे भी आपका जो सिस्टम रहता है वो स्विच की तरह एक सिस्टम रहता है। अगर आप कोई यहाँ पे मैकेनिकल कीबोर्ड में की प्रेस करते हो तो वो स्विच ऑन होता है, और वो स्विच ऑन होते ही अंदर का जो कनेक्टर होता है वो कनेक्ट हो जाता है, और यहाँ पे आपका जो भी आप टाइप करते हो वो थ्रू कंप्यूटर से आपको देखने को मिलता है। तो यहाँ पे अक्सर अगर आप लोग देखते हो कि आपका पहला क्वैटी कीपैड या नॉर्मल कीपैड जो रहता है वो आपका रबर मेम्ब्रेन कीबोर्ड आता है, और इसके अलावा आप टीवी का रिमोट जो है, एसी का रिमोट जो है वो इसमें भी आप इस तरीके का रबर मेम्ब्रेन रबर देख पाते हो, मेम्ब्रेन की आप यहाँ पे देख पाते हो। तो इस तरीके का आपका यहाँ पे ये देखने को मिलता है। लेकिन स्पेसिफिकली जो यूज़र मैकेनिकल कीबोर्ड यूज़ करता है उसका जो फंक्शन है वो है आपका दरअसल एक स्विच का फंक्शन। तो इसके चलते डिफरेंस क्या आता है? डिफरेंस आता है यही, अगर आप नॉर्मल कीबोर्ड में की प्रेस करते हो ये रबर होता है, तो इसके चलते क्या होता है, अगर कोई की ठीक से प्रेस नहीं होता है, आपको मालूम भी नहीं होता है वो की प्रेस हुआ कि नहीं। और यहाँ पे एक प्रॉब्लम अराइज होता है, अगर आप नॉर्मल यूज़र हो, आप इस ऐसे ही कोई टाइप करते हो, अगर आप ध्यान से अगर टाइप नहीं करते हो तो बहुत समय की प्रेस करते वक्त आपका जो की है वो प्रेस नहीं होता है और वो छूट जाता है। लेकिन अगर आप मैकेनिकल कीबोर्ड यूज़ करते हो तो यहाँ पे डिफरेंस क्या आता है? डिफरेंस ये आता है कि ये स्विच के चलते आप एकदम स्पेसिफिक उसमें प्रेस होता है। और यहाँ पे जो डिफरेंस आपको देखने को मिलेगा, जो आपका मेम्ब्रेन कीबोर्ड या नॉर्मल कीबोर्ड आप जो बोलते हो, वहाँ पे आपका जो
इंटरफेस होता है वो एकदम एक लेवल में होता है, जो की होता है एक लेवल में होता है। लेकिन मैकेनिकल कीबोर्ड जो होता है यहाँ पे आपका कीबोर्ड एकदम अलग तरीके का, हालांकि आपका नॉर्मल कीबोर्ड या मेम्ब्रेन कीबोर्ड या मैकेनिकल कीबोर्ड में आपको RGB कलर जो है वो देखने को मिलेगा। और नॉर्मल कीबोर्ड का प्राइसिंग जो है वो तो 200 या 250 रुपये से लेके ऊपर तक आपको मिल जाता है। लेकिन मैकेनिकल कीबोर्ड जो है वो प्राइस जो है वो हाई एंड तक जाता है, मतलब आपका मैकेनिकल कीबोर्ड का प्राइस जो है वो बहुत ज़्यादा होता है नॉर्मल कीबोर्ड के चलते। और जो यूज़र मैकेनिकल कीबोर्ड यूज़ एक बार कर ले वो कभी भी मेम्ब्रेन कीबोर्ड यूज़ नहीं करता है, क्योंकि ये मैकेनिकल की जो है या मैकेनिकल कीबोर्ड जो है वो बहुत ही स्मूथ एंड इजी है। यहाँ पे ये डिफरेंस आपको नॉर्मल एंड मैकेनिकल कीबोर्ड में देखने को मिलेगा। और इसका जो इंटरफेस है या इसका जो काम करने का तरीका है या इसका जो मैकेनिकल पार्ट्स है, इसका जो सेटिंग्स है वो एकदम बिल्कुल अलग तरीके का है। तो इसके चलते ये जो डिफरेंस आता है ये आपका मैकेनिकली डिफरेंस मिल जाता है। तो अगर आप गेमर हो या आप वीडियो एडिटर हो तो इसके चलते आप अगर मैकेनिकल कीबोर्ड यूज़ करते हो तो इसमें आपको ज़्यादा बेनिफिट मिलता है। तो ये था दोस्तों आज का वीडियो। कैसा लगा मेरा ये वीडियो प्लीज़ कमेंट कीजिए मेरा कमेंट बॉक्स पे, और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए मज़ेदार वीडियो पाने के लिए। तो आज के लिए फ़िलहाल दोस्तों इतना ही, और इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।